अल्लाम वरहत ला वर्का वेलकम टू मैं जैन जाना ये जी हमारी थी गंदम अपनी आई थोड़ी सी काम से की थी छुट्टी मेरे तो गंदम से आई कल मैं इंडा ने ऊपर से गर्मी का मौसम ये लगाई थी हमने थ्रैचर बहुत मुश्किल काम है फिर लोग कहते हैं कि गंदम इतनी महंगी है ये इसको पहले गिगना फिर काटना फिर सिखा के लिए थ्रैशर में ये तकरीबन एक अकेला के चार कनाल का इसके लिए निकाल तैयार नहीं जो कि आप देख सकते हैं साथ में ट्रैक्टर का भी शोर वगैरह है बहुत मुश्किल है देखते हैं ये आगे सारा प्रोसीजर फिर एंड पे बात करते हैं हाँ जी तो ये निकल चुकी है गंदम तकरीबन चार कनाल थी ये बड़ी मुश्किल थी ऊपर से गर्मी और मैंने तो ये काम किया ही नहीं कभी कभी फंसना पड़ता है तकरीबन चार कनाल थी और इसमें ये पंद्रह सोलह मान निकल चुकी है गंदम क्योंकि इतना खर्चा वगैरह भी नहीं किया था इसको एक दो पानी लेट हो गए थे लेकिन फिर भी माशाल्लाह पंद्रह सोलह मन हो गई है और ये काफ़ी है घर के लिए और अभी इसको लेके जाएंगे घर पे गंदम को ये अभी थ्रेशर पड़ोसियों के जाके लगी है हमारे यहाँ से ये मुकम्मल हो चुकी थी और अभी ये गंदा वगैरह घर लेके जाएंगे और साथ में ये दूड़ी वगैरह जो निकली है ये भी जानवरों के लिए उठा के घर पे डाली जाएगी क्योंकि ये सर्दियों में जानवरों को भी डालते हैं ना सब्ज़ वो साग के साथ ये थोड़ी इस्तेमाल होती है जानवरों के लिए भी और गंदम अपने लिए चलो ये तो घर की हो गई ना अपनी इसलिए गांव में हमें खर्च भी कम पड़ता है क्योंकि गंदम घर की ज़्यादातर चीज़ें घर की होती हैं हमारी अपनी अपनी और ये अभी बोरों में डाल चुके हैं गट्टू वगैरह भी घर पे पड़े थे अभी ये है तोड़ी जो इससे निकली है इसको भी उठा